والصلاه والسلام على رحمه للعالمين سيدنا ونبينا وقائدنا محمد وعلى اله وصحبه ومن والاه من الدين. قال الله عز وجل في القران المجيد: اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. معزز سامعین، واجب الاحترام بزرگوں، پیارے بچوں، پردہ نشین خواتین، آپ سبھی کو میرا اسلام تحیہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ سبحانہ وتعالی دلوں کا پھیرنے والا، دلوں کو استقامت عطا کرنے والا، اور دلوں کی رہنمائی کرنے والا اللہ سبحانہ و تعالی پاک ہیں، اور پاکیزہ دل کو اللہ سبحانہ و تعالی پسند کرتا ہے. چنانچہ ہمیشہ ہم اللہ سبحانہ و تعالی سے دعا کرتے رہنا چاہیے کہ اللہ ہمارے دلوں کو تیری اطاعت کی طرف پھیر دے، ہمارے نفسوں کی جو پاکیزگی ہے ہمیں عطا فرما. اللہم آتی نفسی تقواها وزکیها انت خیر من زکاها انت ولیها ومولاها. ہمارے دلوں کا مالک، ہمارے دلوں کو پاک کرنے کی طاقت رکھنے والی ذات اللہ سبحانہ وتعالی کی. چنانچہ ہمیں چاہیے کہ اللہ سبحانہ وتعالی سے سب سے پہلے ہم دعا کریں کہ اللہ سبحانہ وتعالی ہمارے دلوں کو ایسا بنائے کہ کسی کے تعلق سے ہمارے دل میں نہ کینہ ہو، نہ کپٹ ہو، نہ حسد ہو، نہ جلن. معزز سامعین، قیامت کا دن بڑا ہی بھیانک ہوگا. یہ وہ دن ہوگا جس دن زمین پورے زور کے ساتھ ہلا دی جائے گی، آسمان پگھلے ہوئے تانبے کے مانند بدل جائے گا، بڑے بڑے پہاڑ بھنی ہوئی روئی کی مانند اڑنے لگیں گے، سمندر سارے کے سارے ابل پڑیں گے. قیامت کی وہ گھڑی، وہ وقت بڑا ہی بھیا لکشئی گنا ہوئی. یہ وہ گھڑی ہوگی جو متدھل کل مرضیہ اما ابا، دودھ پلانے والی ماں اپنے دودھ پیتے بچے کو بھول جائے. یہ وہ گھڑی ہوگی جس دن کوئی جگری دوست کسی کے کچھ کام نہیں آئے. يومئذ بعضهم لبعض عدو،
بلکہ ایک دوسرے کے کٹر دشمن بن جائے۔ دنیا کی حقیقت کا علم انسان کو ہوگا، یبصرونہم، حقیقت اس کے سامنے کھلی کتاب کی مانند رکھ دی جائے گی۔ کیا ہونے والا ہے کہ اس کے سمجھ میں پوری طریقے سے آ جائے گا، تو اس دن جس نے بھی جرم کیا ہوا، یود المجرم لو یفتری بھی، کہ مجرم خواہش کرے گا کہ اس کے بدلے اپنے لاڑلے بیٹے کو وہ دے کر اپنے آپ کو آزاد کر۔ اپنی پیاری بیوی کو اس دن کی سختی کے بدلے میں دے کر اپنے آپ کو بچا لے، اپنے بھائی کو دے کر، وہ خاندان جو اس کو پناہ دیا تھا اس خاندان کو قربان کر کے، بلکہ اگر اس کا پت چلے زمین میں جتنے لوگ ہیں سارے کے سارے لوگوں کو بدلے میں لے کر اپنے آپ کو وہ بچانا تھا۔ ومن فی الارض جمیعا ثم ینجی، کتنا مفاد پرست جو ہے آدمی ہو جائے گا کہ زمین کے ساری کائنات کو وہ دینے کے لیے تیار ہو جائے گا، لیکن مقصد اس کا ایک ہی ہوگا کہ خود کو بچائے۔ سوچیں کہ وہ دن کیسا ہے۔ الحمدللہ ہمارے پاس ضرورت سے زائد مال ہے، ضرورت سے زائد عیش و عشرت کا سامان ہے، مطیع و فرما بردار بچے ہیں، اچھا خاندان ہے، عہدہ منصب ہر چیز ہمارے پاس ہے، لیکن کب قیامت کے دن تھوڑی دیر کے لیے آپ سوچیں ان چیزوں میں سے کوئی بھی چیز ہمارے کام آ سکتی ہے؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں یوم لا ینفع مال، یہ وہ دن ہوگا جس دن انسان کا اس کا اپنا نہ مال کام آئے گا اور نہ ہی اس کی اولاد کام آئے گا۔ ایک ہی چیز اللہ سبحانہ و تعالیٰ، الا من اتى الله بقلب سلیم، جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے پاس قلب سلیم کے ساتھ پہنچے گا، دل کی صفائی کے ساتھ پہنچے گا، تو یہ اس کی دل کی صفائی ہی اس کے کام آئے، یہ سلامتی والا دل ہی اس کے کام آئے۔ اس سے ہمیں سمجھنا چاہیے کہ ہمارے دل کی اہمیت کتنی ہے۔ روزمرہ کی زندگی میں کئی چیزوں کو ہم دیکھتے ہیں، ہمارے تجربے میں کئی ساری چیزیں آتی ہیں، ہمیشہ ہمارے جیب میں، ہاتھ میں اسمارٹ فون کو ہم استعمال کرتے ہیں، یہ بھی ہمارے تجربے کی چیز ہے۔ اس کا ہر پرزہ جو ہے قیمتی ہے، لیکن اگر اس میں پاور نہیں، چارجنگ نہیں، سارے پرزے ہونے کے باوجود یہ موبائل کام نہیں کرتا۔ گاڑی ہم استعمال کرتے ہیں، سارے پرزے اچھے ہیں، لیکن انجن میں خرابی تو گاڑی کام نہیں کرتی۔ گھڑی کو ہم لیں، سارے پرزے اچھے ہیں، لیکن سیل ویک ہے یا خراب ہے تو یا تو سلو ہو جائے گی یا بند ہو جائے گی۔ اسے پتا یہ چلتا ہے کہ ان چیزوں میں موجود ہر پرزے کی اپنی جگہ، ایک حیثیت ہے اور ایک ویلو ہے، لیکن
इन सारे चीजों में कोई एक चीज है जो बहुत अहम है। ऐसे ही हमारा जिस्म आंख भी अहमियत का हामिल है, कान भी हमारे कीमती है, जुबान भी हमारी कीमती है, दिल भी हमारा कीमती है, लेकिन सारे आजाओं में कौन सी चीज ज्यादा अहमियत के हामिल है, तो वो है दिल। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास माल भी है, औलाद भी है, सेहत भी है, हर चीज है, लेकिन दिल का धड़कना बंद हो जाए इन सारी चीजों का क्या फायदा। चुनांचे हमें अपने दिल की फिक्र करनी चाहिए, इसीलिए हमारे बुजुर्ग फरमाया करते थे कि वो आदमी जो अपने आप को दूसरों से कमतर समझता है दीन के मामले में, मैं गुनहगार हूं, मैं खता का, ये मुझसे दीन के मामले में बेहतर है, वही आफियत। जो अपने आप को बहुत बड़ा समझता है, बहुत कुछ समझता है, तो उसके नसीब में तो बर्बादी है। शैतान ने ऐसा ही समझा, अना खैरु मिन खलक्तनी मिन नार व खलक्तहु मिन तीन, कि मैं इससे बहुत बेहतर हूं, तूने मुझे आग से पैदा किया, उसके रूप में मिट्टी से पैदा किया। तो ये जो सोच है कि मैं बेहतर हूं, मैं अच्छा हूं, ये हमें बर्बादी की तरफ ले जाती है, जबकि अपनी खामियों पर नजर रखना, अपने नफ्स का मुहासबा करना अल्लाह की रजामंदी के दरवाजे खोलता है। चुनांचे सामईन याद रखें, दिल हमारा एक ऐसा कमरा है जिसमें या तो कीमती से कीमती सामान मौजूद है या खराब से खराब, भयानक से भयानक, खतरनाक से खतरनाक चीजें मौजूद है, दोनों। लेकिन इसका इजहार कैसे होता है? हमारे दिल का ताला हमारी जुबान है। जब हम हमारी जुबान बोलते हैं तो वही बातें हमारी जुबान से आती हैं जो हमारे दिल में होती है। कोई भी बर्तन को आप ले, अगर दूध से उस बर्तन को आप भरेंगे तो बाहर दूध ही निकले, शराब से उस बर्तन को भरेंगे आप शराब ही बाहर निकले। तो दिल जिन चीजों से भरा हुआ होता है, अगर कीना से भरा हुआ है, हसद से भरा हुआ है, जलन से भरा हुआ है, तो जुबान से क्या बातें आएंगी? नाशुक्री की बात आएगी, दूसरों के दालों से हम शिकायत करेंगे, शिकायत करना ही हमारी जिंदगी का हिस्सा बन जाए, अल्हम्दुलिल्लाह कहना हमारे लिए बेहद मुश्किल हो जाए, इसलिए कि दिल में जो चीज है वही जुबान पर। चुनांचे नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर दिन जब इंसान सुबह करता है तो जिस्म के सारे आजा जुबान से मिन्नत और समाजत करते हुए बिल्कुल आजिजी के साथ रुकू की हालत में आकर दरखास्त करते हैं, रिक्वेस्ट करते हैं। यह दरखास्त क्या है? इत्तकिल्लाह फीना, जुबान हमारे मामले में तो अल्लाह से डर, अगर तू सीधी रही तो हम हिफ्ज़ो अमान में होंगे, अगर तू टेढ़ी हो गई तो हमारा मामला भी बिगड़ जाएगा। तो
सफाई की जरूरत। बात करें तो अच्छी करें, भली करें, सामने वाले को भाए बात माने, पसंद आए, नफरत फैलाने वाली बातें ना करें। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वश्रु वला तुनफ्फि, ऐसी बातें करो जिससे सामने वाले को आप खुश करो, सामने वाला आपकी बातों से खुश हो, आपसे नजदीक हो। ऐसी बातें ना करें जो एक दूसरे के दरमियान नफरत को आम करती हो या दूरियों को ज्यादा करती हो, ऐसी बातें ना करें। सुनाचे माजा समय नबी अहमद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस दिल की अहमियत को उजागर करती है। नबी अहमद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया अला व इन फिल जसद मुद्गतुन इदा सलह सलह जसद कुल्लु व इदा फसद फसद जसद कुल्लु। ऐ मेरी उम्मतियों याद रखो कि हमारे जिस्म में एक अज़ू ऐसा है, अगर वो सही हो गया तो सारा जिस्म सही हो गया, अगर वो बिगड़ गया, खराब हो गया तो सारा जिस्म खराब हो गया। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अला वही कल्ब वही दिल। सुनाचे बात समाइन अल्लाह सुभान व तआला का जितना भी हम शुक्र अदा करें कम, क्यों कम है, किसलिए बात कही जा रही है, इसलिए कि अल्लाह सुभान व तआला फरमाते हैं वलाकिन अल्लाह हब्बब इलैकुमुल ईमान व ज़य्यनहु फी कुलूबिकुम व कर्रह इलैकुमुल कुफ्र वल फुसूक वल इस्यान उलाइका हुमुर राशिदून। आज हम तौहीद को पसंद कर रहे हैं, इताअत और फरमाबरदारी को पसंद कर रहे हैं, नमाज को पसंद कर रहे हैं, रोजे को पसंद कर रहे हैं, ज़कात को पसंद कर रहे हैं, हज को पसंद कर रहे हैं, कुरान की तिलावत को पसंद कर रहे हैं, वालिदैन की खिदमत को पसंद कर रहे हैं। इसमें हमारा बड़पन नहीं है। अल्लाह सुभान व तआला फरमाते हैं वलाकिन अल्लाह, ये अल्लाह सुभान व तआला का फर्ज है, अल्लाह सुभान व तआला का करम है कि अल्लाह सुभान व तआला ने हब्बब इलैकुमुल ईमान, तुम्हारे ईमान को महबूब बनाया, वज़य्यना हु फी कुलूबिकुम, और उस ईमान के जरिए तुम्हारे दिलों को अल्लाह ने सजाया। गौर करें थोड़ी देर के लिए, दुनिया में कितने लोग हैं जो कुफ्र को पसंद करते हैं, जो शिर्क को पसंद करते हैं, जो इल्हाद को पसंद करते हैं, जो गुनाह को पसंद करते हैं, जो नाफरमानी को पसंद करते हैं, जो बदकारी को पसंद करते हैं, जो जिना को पसंद करते हैं, जो शराब को पसंद करते हैं, जो जुआ को पसंद करते हैं, जो चोरी को पसंद करते हैं, जो धोखे को पसंद करते हैं, इतने लोग और उनके दिल नसीहत हासिल करने के काबिल ही नहीं रहे, इतना वो गुनाहों के दलदल में फंस चुके। सुनाचे मुअज्जज सामईन या अल्लाह सुभान व तआला का खास रहमत और अल्लाह सुभान व तआला खास फजल है कि अल्लाह सुभान व तआला ने तौहीद के तय हमारे दिल में मोहब्बत डाली है और हमारे दिलों को उससे अल्लाह ने मुतहिर फरमाया और कुफ्र से अल्लाह ने ऐसी कराहत में रखी कि जब हम देखते हैं कोई शिर्क कर रहा है, कोई नाफरमानी कर रहा है, कोई गुनाह कर रहा है, कराहत महसूस होती नहीं दिल में। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मन रहा मिनकुम मुनकरन फलयुग्गिनहु बियदिहि फइन लम यस्तति फबिलिसानिहि फइन लम यस्तति फबिकल्बिहि, अगर कोई ऐसी चीज आप देखते हैं जो नापसंद है, जो शरीयत के खिलाफ है, तो उसको आप हाथ से रोकना चाहिए, जुबान से रोकना चाहिए, कम से कम उसको दिल से तो बुरा मानना ही चाहिए। यानी अगर दिल से भी हम उस चीज को बुरा नहीं मानते हैं तो फिर ईमान की कोई हैसियत नहीं, ईमान का कोई दर्जा नहीं है। वज़ालिका अज़अफ़ुल ईमान, सबसे कमजोर ईमान की निशानी क्या है कि दिल से हम किसी बुरी चीज को बुरी जाते हैं। सुनाचे मुअज़्ज़ज़ सामईन अगर हम चाहते हैं कि हमारे दिल साफ हो तो वो काम जो समाज में हमारे खानदानों में हमारे दरमियान शरीयत के खिलाफ जो है अंजाम पाते हैं,
हमारे अपनों को रोने की रोकने की कम से कम कोशिश जो है हमें करना चाहिए। अल्लाह सुभान व तआला फरमाते हैं उलाइका हुमुर राशिदून, जो ऐसा करेंगे वही कामयाब कामरान। माज़ा सामईन, दिल के ताल्लुक से हमारे असलाफ ने जो बात की है अबू मूसा अशअरी रज़ियल्लाहु अन्हु ने, इन हाज़ा अल-क़ल्ब करीशतुन बि फ़लान युक़ीमुहा अर-रीहु ज़हरा अल-बदर, कि दिल की मिसाल सहरा में बढ़े उस पर की मानिंद है जिसको आंधियां इधर उधर उलट पलट करती है। कब क्या हो जाए नहीं मालूम, क्या क्या सोचे इंसान नहीं मालूम, कब क्या राय कायम करे नहीं मालूम। सुबह मोमिन होकर उसने किया अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन शाम होते होते काफिर हो गए, शाम उसकी कुफर में गुजरा, सुबह होते होते वो मोमिन हो गया। हम कई लोगों को देखते हैं, ये सारी जो तब्दीलियां इंसान की जिंदगी में आती हैं इसकी वजह क्या है, इंसान का अपना दिल मंजिल है। सुनाचे माज़ा सामईन, नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस को बयान करते हुए मैं आगे बढ़ने की कोशिश करूंगा। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुस्नद अहमद की रिवायत में दिल की चार अक्साम बताई। एक वो दिल जो बिल्कुल साफ और शफाफ है, जिससे रोशनी फूटती, ये मोमिन का दिल। दूसरा दिल बंद दिल, जिस पर गिलाफ है, ये काफिर का दिल। तीसरा दिल कल्बुन मंकूस उल्टा दिल, यानी उसको हकीकत समझ में आती भी है लेकिन वो क्या उल्टा ही करता है, सीधा करने की कोशिश नहीं करता, ये किसी किसका दिल है, मुनाफिक का दिल। और उसके बाद अबी अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कल्बुन मुस्तह, वो दिल जिसमें ईमान भी है और निफाक, ईमान भी है और निफाक। उसके बाद नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईमान की मिसाल उस पाकीजा पौधे से नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी जो पाकीजा पानी से बड़ा, उस पाकीजा पौधे से ईमान की मिसाल दी जो पाकीजा पानी से बड़ा होता है। उसके बाद नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निफाक की जो मिसाल दी है वो है कि इंसान के जख्म से निकला हुआ खून और दम, या कोई इसको पसंद करता है तो अल्लाह सुभान व तआला किस दिल को पसंद करते हैं, साफ और शफाफ दिल को अल्लाह सुभान व तआला पसंद करते हैं। चुनांचे माज़ा सामईन, थोड़ी बात आराम से समझ में आए कुछ मिसाल देते हुए आगे बढ़ने की मैं कोशिश करूंगा। समझे कि हमारा घर है, एक 10 दिन के लिए, महीने के लिए या कुछ महीने के लिए हमने साफ नहीं किया, अगर साफ किया भी तो थोड़ा थोड़ा जो नजर आता कर लिया, लेकिन जो नजर नहीं आता उसको छोड़ दिया। तो अगरचे के गंदगी बड़ी बड़ी चीजें तो नहीं होंगी लेकिन छोटे छोटे जर्रात होते हैं, जब ये बढ़ते हैं पूरे फर्श को ये गंदा करते हैं अगर इनकी सफाई नहीं है। तो बराबर अगर हम हर दिन, हर हफ्ता, हर महीना अगर हम साफ करते हैं हमारे कमरे को या घर को, तो हमारा घर कमरा बिल्कुल साफ होता है। दिल भी ऐसा है, अगर आपको ऐसे आप अपने दिल को ऐसे ही छोड़ देते हैं, ना जिक्र करते हैं ना कुरान पढ़ते हैं, तो ये दिल रहते रहते एक कूड़ा करकट का डस्टबिन बन जाता है। चुनांचे नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया गया अय्युन नास अफजल, या रसूलल्लाह लोगों में सबसे अफजल इंसान कौन है, तो नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया महबूबुल कल्ब सदूकुल लिसान। दो
जुबान का सच्चा, सहाबा ने कहा ये बात तो हमें समझ में आई कि जुबान का सच्चा, लेकिन ये मखलूब और कल्ब क्या है? तो माजरा सामी खुमामा अरबी में किसको इस्तेमाल करते हैं, किस किसको खुमामा कहते हैं? जो घर में पड़ा हुआ कचरा जिसको झाड़ू से हम साफ करते, छोटे छोटे जबला जो बढ़ते बढ़ते दिल को पूरे तरीके घर को पूरे तरीके से गंदा कर सकते हैं, जिसको हम झाड़ू से साफ करते हैं, इन जबला को खुमामा कहते हैं। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमा रहे हैं कि इंसान के दिल में कीना कपट हसद जलन करने वाले जर्रात भी नहीं रहने चाहिए। इसीलिए एक सहाबी सहाबी को दिखाकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि जन्नती है जन्नती है जन्नती है। तीन बार खुशखबरी सुनने के बाद दूसरे सहाबी जाते हैं उनके साथ कुछ अरसा बिताते हैं, आखिर में सवाल करते हैं कि कोई खास बात तो मैंने आप में नहीं देखी, आप हमारी तरह नमाज पढ़ रहे हैं सारी चीजें हमारी तरह कर रहे हैं, फिर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपके कहीं क्यों ये बात कही कि आप जन्नतिया और तीन बार आपने जन्नत की खुशखबरी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक जबानी आपने सुनी है कि? तो उस वक्त उस सहाबी ने कहा था कि वही काम मैं करता हूँ, वही इबादतें मैं करता हूँ जो तुमने देखी है। हाँ एक चीज जरूर है कि मैं किसी के ताल्लुक से अपने दिल में किसी भी किस्म का कीना कपट जलन हसद में नहीं रखता। तो सहाबी ने कहा हाँ यही सिफत है जिसकी वजह से रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको जन्नत की नियुक्ति कर दी। कितनी बड़ी बात है। चुनांचे माजद समाई नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी शरह बयान करते हुए फरमाया था मखमूम अल-कल्ब का जब पूछा गया अब तकीयुन नकल ला इस्म फीही वला बगिया वला दिल वला वो दिल की बात मैं कर रहा हूं जिस दिल में ना गुनाह है ना बागिया ना रवैया है ना कीना कपट है ना बहुत बहुत हसद। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या बेहतरीन तालीमात हमें दी है, ला तहासदू एक दूसरे से हसद मत करो, वला तबाग़ज़ू एक दूसरे से बुग़्ज़ मत करो, एक दूसरे के पीछे मत पड़ो, एक दूसरे की जो व्यापार है उसमें मुदाखलत मत करो। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कूनू इबादल्लाहि इख्वाना तुम सब आपस में अल्लाह के बंदे आपस में भाई भाई बनकर जिंदगी गुजार। चुनांचे माजद समय इसके ताल्लुक से हमें सोचना चाहिए और उसके बाद दिल की जो बीमारियां हैं उस बीमारियों का जिक्र करके अपनी बात को मैं खत्म करने की कोशिश करूंगा। चुनांचे माजद समय दिल की बीमारी में सबसे बड़ा जो बड़ी जो बीमारी हो कुफ्र। इंसान अल्लाह सुभान व तआला की नाफरमानी करते करते इस हद तक चला जाता है कि कोई भी नसीहत को उसका दिल कबूल करने के लिए तैयारी नहीं होती। चुनांचे नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया जब इंसान कोई गुनाह करता है एक काला नुक्ता जो उसके दिल में पड़ जाता है, गुनाह पे गुनाह करते जाता है यहां तक कि उसका दिल पूरा सियाह हो जाता है। हाँ अगर वो तौबा कर लेता है तौबा की सोच उसमें आती है तो फिर वो नुक्ता दूर होना शुरू होता है यहां तक कि दिल बिल्कुल साफ हो जाता है। बात समझ में? तो मोहम्मद अकरम सामईन ये दिल जब काला हो जाता है सियाह हो जाता है इसकी हालत कैसी होती है? अल्लाह सुभान व तआला कुरान में फरमाते हैं सुम्मा कसद कुलूबुकुम मिन बाद ज़ालिक फहिया कल हिजारा हुव अशद्दुल कसद। गुनाह करते करते तुम्हारे दिल बिल आखिर पत्थर के माने हो गए बल्कि पत्थर से भी ज्यादा। चुनांचे दिल की जो कजी है इसको दूर करने के लिए अल्लाह सुभान व तआला की मदद जरूरी है। अल्लाह सुभान व तआला से हमें दुआ करते रहना चाहिए और दिल की जो बीमारी है बहुत सारी बीमारियां हैं वक्त चलन की दुनिया बिना मैं उन बीमारियों का जिक्र नहीं करता, लेकिन दिल की सफाई बीमारी कोई भी हो दिल की सफाई जरूरी है। आपको इमारत नजर आती है इमारत इतने मजबूत क्यों खड़ी है? इसलिए कि इसमें जो लोहा इस्तेमाल किया गया है वो मजबूत है। सारी चीजें अगर लोहा जो है
इसी तरीके से हमें चाहिए कि हमारे दिल को जंग लगने से हम बचाएं। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जैसे लोहे को जंग लगता है, दिल को भी जंग लगता है, गुनाहों का जंग लगता है, नाफरमानियों का जंग लगता है। तो लोहे के जंग को तो दूर आग करती है, फिर दिल के जंग को दूर करने वाली चीज क्या है? तो नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिक्रुल मौत, मौत की याद और कुरान की तिलावत, ये नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिल के इलाज के तौर पर नुस्खा बताया है, इसका इहतमाम हमें करना चाहिए। और उसके बाद दूसरा जो नुस्खा है वो इस्तिग़फ़ार है। हमेशा हमें वक्त कुछ भी हो, मजबूर हो, इस्तिग़फ़ार का अगर हम एहतमाम करते रहे तो इंशाअल्लाह दिल की ये बीमारियां दूर हो सकती हैं। और आखिरी जो चीज है जिस पर मैं अपनी बात खत्म करना चाहता हूँ वो है दुआ। शुरू भी हम इससे किए थे रिश्ते से, तो दुआ सबसे बड़ा हमारा हथियार कि दिलों का फेरने वाला अल्लाह सुभान व तआला है। तो चुनांचे अल्लाह सुभान व तआला से हमें हमेशा जो है दुआ करना चाहिए कि अल्लाह हमें हमारे दिल के शर से हिफाजत करे। हर जुमा के खुतबे में आप सुनते हैं मिन शुरूरी अनफुसना, लेकिन सबसे पहले हमें अपने नफ्स के शर से हमें बचना चाहिए। उसका शिकार सामने वाला तो होगा ही, लेकिन सबसे पहले मुझे बचना चाहिए। अगर मैं बच गया तो समझे के सामने वाले भी बच गए। चुनाचे महाशय सामईन, नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दुआ है अंग्रेजी में, रब्बी जअलनी लका शक्कारा लका रक्कारा لك وهابا لك بتواعا لك مخبتا إليك أبوابا منيبا رب تقبل توبتي واغسل حوبتي وأجب دعوتي وثبت حجة وثبت حجتي وسدد لساني وابد قلبي واسلل سقيمة صدري। ये जो दुआ है, कुछ गलतियां इसके देखकर मैंने पढ़ा है, इस दुआ को हम याद करें क्योंकि दिल से जुड़ी हुई जबरदस्त दुआ है, बल्कि हमारी जिंदगी से जुड़ी हुई सारे मामला का हल अल्हम्दुलिल्लाह नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये दुआ की शक्ल में हमें दे दिए हैं। चुनांचे हमें चाहिए कि अल्लाह सुभान व तआला से हमेशा दुआ करते रहें कि अल्लाह सुभान व तआला हमें साफ और शफाफ दिल अता फरमाए, ऐसा दे कि कल कयामत के दिन अल्लाह सुभान व तआला उससे खुश होकर राजी होकर कीमती जन्नतों में अल्लाह सुभान व तआला हम सबका दाखिला करवाए। आमीन। जज़ाकुल्लाह खैरन व आख़िरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। तो भी बातें कही गई उसमें हक है, तो अल्लाह और उसके रसूल की तरफ से है, सब कुछ गलत और बातिल है तो मेरे नफ्स और शैतान की तरफ से है, जिससे मैं अल्लाह सुभान व तआला की पनाह तलब करता हूँ। जज़ाकुल्लाह खैरन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।